दोस्तों आपने बहुत सी रेसिपी देखी होगी, सब में दोस्तों सारे रेसिपीज़ में आपको 1 से 2 गोलगप्पे फोड़ कर दिखाया जाते हैं दोस्तों। और हम आपको दिखा देते हैं, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं दोस्तों। और देख लीजिए, ये देखिए, और देख लीजिए। तो हेलो दोस्तों, क्या आप लोग भी बनाना चाहते हैं रोड जैसी पानी पूरी यानी कि गोलगप्पे, और दोस्तों आप नहीं बना पा रहे हैं? आज हम आपको बताने वाले हैं और आपको दिखाने वाले हैं कि आप रोड से भी अच्छी पानी पूरी आप अपने घर पर कैसे बना सकते हैं और एकदम आसानी से। बस दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, वो भी एकदम ध्यान से, और आज से ही आपके नरम गोलगप्पे भी एकदम क्रिस्पी गुब्बारे की तरह बनने लगेंगे। तो दोस्तों उसके लिए दोस्तों आप देख सकते हैं, ये है आटा और दोस्तों ये है सूजी। आज हम दोस्तों आटे के गोलगप्पे बनाने वाले हैं। आप देख सकते हैं हमने लिया है आटा और सूजी, और दोस्तों उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं और लेना है आपको एक बड़ी सी प्लेट। आप देख सकते हैं भैया, बड़ी सी प्लेट या थाली, जैसा कि आप देख रहे हैं हमने बड़ी सी थाली ली है, क्योंकि दोस्तों हम अपना जो डो लगाने वाले हैं वो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस चाहिए, तभी हमारा जो डो है अच्छे तरीके से लग पाएगा, इसलिए हमने एक बड़ी सी थाली ली है। और दोस्तों इसके बाद दोस्तों आपको एक गिलास लेना है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये गिलास कितनी बड़ी है, हमने एक गिलास लिया है। और आपको दोस्तों एकदम ध्यान से इस वीडियो को देखना है कि हम कितनी क्वांटिटी में क्या लेने वाले हैं, तभी आपके जो गोलगप्पे हैं वो एकदम क्रिस्पी फूलेंगे। और दोस्तों आपको लेना है और एक ही चलनी, आप ये देख सकते हैं ये है आटा चालने वाली चलनी, जिससे कि आप अपने आटे को चालते हैं। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये आटा है, और दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं आटे के गोलगप्पे। और आटा दोस्तों हम कितना लेने वाले हैं दोस्तों, यहीं पे आपको एकदम ध्यान से देखना है। तो दोस्तों अब हम लेने वाले हैं आटा, आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं आप। आज दोस्तों हम आटे के गोलगप्पे बनाने वाले हैं, वो भी एकदम क्रिस्पी। और दोस्तों आपको बता देते हैं, ना ही हम नमक का इस्तेमाल करने वाले हैं और ना ही तेल का और ना ही सोडा का। दोस्तों आपको एकदम आसान तरीका बताने वाले हैं, और दोस्तों लास्ट में इसका जो रिजल्ट आएगा आप दोस्तों देखकर हैरान हो जाओगे। आप देख सकते हैं ये है दोस्तों 1 गिलास आटा, आप देख सकते हैं, ये देखिए 1 गिलास दोस्तों आटे को हम अपने चलनी की सहायता से दोस्तों चाल लेते हैं। आप ये देखिए, ये हमने इसे चाल लिया। दोस्तों इसे चालने से क्या होता है कि हमारे जो आटे में जो गेहूं के कण होते हैं दोस्तों, ये शुद्ध गेहूं का आटा है, एकदम शुद्ध। और दोस्तों इसमें जो गेहूं के कण होते हैं, आप ये देखिए, ये गेहूं के कण, ये दोस्तों आपको अपने आटे में ना जाने पाए इसलिए चालना होता है। ये बाहर आ चुका है, देख सकते हैं। और दोस्तों दोबारा से दोस्तों हम लेने वाले हैं 1 गिलास आटा, फिर से हम फिर से 1 गिलास आटा और लेने वाले हैं। आप ये देख सकते हैं एकदम दोस्तों ध्यान से। दोस्तों आपको यहीं पे गलतियां नहीं करनी है, और आपके गोलगप्पे क्यों नहीं बनते दोस्तों आपको इस वीडियो में आज पता चल जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं, ये हमने 1 गिलास आटा और ले लिया है, ये देख सकते हैं, ये 1 गिलास आटा और ले लिया है, इसे भी हम चाल लेते हैं। दोस्तों ध्यान देना, आपको भी सेम इसी तरीके से करना है जैसा कि हम आपको बता रहे हैं। हम दोस्तों आपको सबसे ज़्यादा आसान तरीका बता रहे हैं। ये देख सकते हैं, ये फिर से बाहर आ चुका है। और दोस्तों ये हमारा 2 गिलास आटा हो चुका है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं, इसके बाद दोस्तों हमें लेनी है सूजी। ये देख सकते हैं दोस्तों आप सूजी मोटी वाली हो चाहे पतली वाली, कोई सी भी ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको लेना है 1 गिलास सूजी। दोस्तों आटा आपको ज़्यादा लेना है, क्योंकि हम आटे के गोलगप्पे बना रहे हैं। और आप ये देख सकते हैं हमने 1 गिलास सूजी लिया है, और इसे भी दोस्तों हम चाल लेते हैं ताकि इसमें जो मोटे कण हो वो बाहर आ जाए। ये देख सकते हैं, ये हमने सूजी को भी चाल लिया है। अब दोस्तों उसके बाद आपको आटे और सूजी को एकदम अच्छे तरीके से, एकदम बारीकी से दोस्तों इस तरीके से मिलाना है, ताकि दोनों आपस में अच्छे तरीके से मिल जाए। दोस्तों आप ध्यान से देखते रहना, आप इसी तरीके से आपको भी बनाना है, और आपके गोलगप्पे क्यों नहीं बनते हैं आज आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। और दोस्तों देख सकते हैं फाइनली हमने जो अपने सूजी और आटे को अच्छी तरीके से मिला लिया है। अब हम इसे दोस्तों गूंदना स्टार्ट करने वाले हैं। उससे पहले आपको हम दिखा देते हैं कि दोस्तों सब कहते हैं दोस्तों तेल यानी कि ऑयल का यूज़ करना चाहिए और गर्म पानी का। आप ये देख सकते हैं ये एकदम नॉर्मल पानी है, और दोस्तों आज हम इसी का इस्तेमाल करने वाले हैं। दोस्तों आपको भी एकदम ताज़ा और नॉर्मल पानी ही लेना है।
उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं आपको अपने डो को इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इस तरीके से डो तैयार करना है। आप दोस्तों ज़्यादा पानी एक बार में मत डालना, वरना अगर आटा आपका डो ज़्यादा गीला हो गया तो आपके गोलगप्पे नहीं फूलेंगे और दोस्तों क्रिस्पी नहीं बनेंगे, एकदम नरम हो जाएंगे। आपको भी दोस्तों इसी तरीके से हल्का हल्का पानी डालकर अपने डो को अच्छे तरीके से तैयार करना है। जैसा कि आप रोटी बनाने के लिए आटे को तैयार करते हैं दोस्तों, उससे भी अच्छा आपको इसे गूंदना है। आपको इसे 15 से 20 मिनट तक इसी तरीके से गूंदते रहना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनली हमारा जो आटा है वो आधा तैयार हो चुका है और आधा ही बचा हुआ है दोस्तों, और थोड़ी ही देर में ये भी पूरा तैयार हो जाएगा। देख सकते हैं आपको भी इसी तरीके से गूंदना है एकदम अच्छे तरीके से, ताकि दोस्तों इसमें जो सूजी है वो एकदम आटे में मिल जाए और एकदम गल जाए। क्योंकि दोस्तों सूजी अगर आपकी नहीं गलेगी तो आपके गोलगप्पे पापड़ी हो जाएंगे, फूलेंगे नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो आटा है यानी कि हमारा जो गोलगप्पे का डो है वो एकदम अच्छे तरीके से तैयार हो चुका है। और दोस्तों आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, आप ये देख सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। दोस्तों आपको इसी तरीके से तैयार करना है। उसके बाद दोस्तों अपने इस डो को दोस्तों आपको किसी कपड़े या किसी पन्नी में, आप देख सकते हैं ये है पन्नी, आपको इस तरीके से डालकर या कपड़े में लपेट कर इसे दोस्तों आपको 15 से 20 मिनट या आधे घंटे के लिए दोस्तों ऐसे ही छोड़ देना है, ताकि दोस्तों हमारा जो डो है वो एकदम सॉफ्ट हो जाए और इसमें सूजी जो है वो एकदम गल जाए। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं हमारे जो डो को रखे हुए पूरे 30 मिनट यानी कि आधा घंटा हो चुका है। और दोस्तों अब हम अपने डो को देख लेते हैं कि वो कितना अच्छे तरीके से तैयार हुआ है। तो दोस्तों आप ये देखिए, आप ये देख सकते हैं हमारा जो डो है, हमारा जो आटा है कितना ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है, आप ये देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको भी इसी तरीके से दोस्तों करना है। और चलिए फटाफट अब हम इसे गूंदना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको इसे एक से 2 मिनट तक दोबारा से गूंद लेना है, ताकि जो सूजी है वो अच्छी तरीके से मिल जाए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमने अपने गोलगप्पे की जो रोटी है उसे बेलना स्टार्ट कर दिया है। और दोस्तों अगर चिपके तो आप आटा लगा सकते हैं, जैसा कि आपने देखा कि हमने आटा लगा लिया है। और दोस्तों आपको भी इसी तरीके से बेलना है। दोस्तों आपको बेलने के लिए किसी बड़ी प्लाई का इस्तेमाल कर लेना है, या किसी बड़ी टाइल का या साफ फर्श का, जैसा कि आप देख रहे हैं। और दोस्तों अगर आपके जो गोलगप्पे की रोटी है ये अगर चिपके तो आप नीचे आटा लगा सकते हैं, जैसा कि अभी हमने लगाया है। इसी तरीके से आपको भी आटा लगा लेना है। और दोस्तों अगर आपके पास इतनी बड़ी प्लाई ना हो तो दोस्तों आप अपने घर पे रोटी बनाने वाले चकले पर छोटी छोटी रोटियां बेल कर आप गोलगप्पे काट सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस तरीके से बनाने से आपका जो टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा बचेगा। और दोस्तों आप एक बार में 60 से 70 या 50-60 गोलगप्पे बड़े आराम से आप निकाल सकते हो, और जल्दी से बना के दोस्तों आप जल्दी से खा सकते हो। तो दोस्तों आप फाइनली देख सकते हैं हमारे जो गोलगप्पे की रोटी है वो बनकर तैयार हो चुकी है। कितने बड़े गोलगप्पे हैं, कितने बड़ी रोटी है दोस्तों आप देख सकते हैं। दोस्तों आपको भी इसी तरीके से बेलना है। उसके बाद दोस्तों हम इसे काटने वाले हैं, इसमें से गोलगप्पे निकालने वाले। तो आप देख सकते हैं ये हमारे देख सकते हैं गोलगप्पे काटने की मशीन। दोस्तों ये दोस्तों हमने घर पे खुद गिलास को काट के बनाया है, आप भी दोस्तों ऐसे ही बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट अपने गोलगप्पे को हम काटना स्टार्ट करते हैं। आपको भी इसी तरीके से काटना है, दबा कर, ताकि हमारे जो गोलगप्पे हैं वो अच्छे तरीके से कट जाएँ। और दोस्तों आपको ध्यान देना है आटे के जो गोलगप्पे हैं बनाते समय आपको ध्यान देना है दोस्तों कि जो हमारी रोटी है ये रोटी है, जितनी बड़ी रोटी है ये कहीं भी किनारों पर मोटी पतली ना होने पाए। इस बात का दोस्तों आप ज़्यादातर ध्यान रखें कि हमारी जो रोटी है वो कहीं भी मोटी पतली ना होने पाए। और देख सकते हैं दोस्तों हमारे जो गोलगप्पे हैं कितने अच्छे तरीके से कट रहे हैं। और दोस्तों आपको भी हमारे इस बताए तरीके से बनाना है, तभी दोस्तों आप रोड से भी ज़्यादा अच्छे गोलगप्पे आप अपने घर पर एकदम ईजी और एकदम आसानी से बना सकते हो। और दोस्तों आप गिन के दोस्तों बताना कमेंट में कि हमने कितने गोलगप्पे एक बार में तैयार किए हैं। आप ये देख सकते हैं हमने कितने गोलगप्पे तैयार किए हैं। आप दोस्तों गिनते रहना, दोस्तों गिनना आपका काम है। देखते हैं कौन कौन कमेंट में सही बताता है कि हमने एक बार में कितने ज़्यादा गोलगप्पे काटे हैं। यानी कि एक बार में आप इतने गोलगप्पे तैयार कर सकते हो। इससे जो हमारा टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा बचेगा और हम जल्दी से गोलगप्पे बनाकर खा सकते हैं। और आप देख सकते हैं फाइनली हमारे जो गोलगप्पे हैं वो सारे कट कर कितने अच्छे तरीके से दोस्तों तैयार हो चुके हैं। आप ये देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हमारे गोलगप्पे कट कर तैयार हो चुके हैं। उसके बाद दोस्तों आपको एक किनारे से पकड़कर, दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरह आपको एक किनारे से पकड़कर
जो बचा हुआ कटा हुआ टुकड़ा है इस तरीके से दोस्तों आपको सभी निकाल लेना है। ये देख सकते हैं दोस्तों, क्योंकि आटे के गोलगप्पे हैं इसलिए थोड़ा चिपकेंगे। आप इस तरीके से अपने सभी कटे हुए टुकड़े को इस तरीके से बारीकी से आराम से धीरे धीरे कर कर निकाल लेना है और हमारे सारे गोलगप्पे बाहर आ जाएंगे। और देख सकते हैं हमारे जो सारे गोलगप्पे हैं वो एकदम बाहर आ चुके हैं। और दोस्तों वो जो बचा हुआ आटा है, ये दोस्तों आप देख सकते हैं, ये जो बचा हुआ आटा है इसे दोस्तों दोबारा से आप गूंद कर इसी तरीके से रोटी बनाकर आप दोबारा से इसे बेल कर काट सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको इस तरीके से एक कॉटन का यानी कि सूती कॉटन का कपड़ा गीला करके आपको इस तरीके से बिछा लेना है। दोस्तों ये गीला कपड़ा है, सूती कपड़ा है दोस्तों, आपको भी कॉटन का इस तरह से गीला कपड़ा बिछा कर और अपने सभी गोलगप्पों को इस तरीके से लाइन से लगा देना है। इस तरीके से दोस्तों आपको अपने सभी गोलगप्पों को लाइन से लगा देना है ताकि दोस्तों इसमें नमी बन जाए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने अपने सभी गोलगप्पों को लाइन से कपड़े पे बिछा लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको इस तरीके से दूसरी तरफ से इस गोलगप्पों को ढक देना है। इस तरीके से दोस्तों ढक देना है। ढकने के बाद दोस्तों आपको इसे 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि इसमें नमी बन जाए। उसके बाद आपको फ्राई करने के लिए ले जाना है। तो फाइनली दोस्तों अब हम अपने गोलगप्पों को फ्राई करने वाले हैं और आपको दिखा देते हैं हमारे गोलगप्पे किस तरीके से नमी हो चुके हैं। आप ये देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से दोस्तों नमी हो चुके हैं। उसके बाद दोस्तों अब हम अपने गोलगप्पों को फ्राई करने वाले हैं। उसके बाद उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि ये जो नीचे की गीली लेयर है दोस्तों, यहीं पे सारे लोग गलतियां करते हैं। ये जो नीचे की गीली लेयर है ये आपको सबसे पहले तेल में डालनी है। और दोस्तों याद रखना आपका जो तेल है स्टार्टिंग में एकदम गर्म होना चाहिए। ये देख सकते हैं स्टार्टिंग में दोस्तों अपना जो तेल है वो एकदम गर्म होना चाहिए, तभी आपके गोलगप्पे गुब्बारे की तरह फूलेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से हमारे गोलगप्पे फूल रहे हैं। दोस्तों ये हमारी पहली बैच है। आपको भी दोस्तों इसी तरीके से फुलाना है। अगर दोस्तों आप हमारे इस बताए तरीके से अगर बनाते हैं तो दोस्तों आपके भी जो गोलगप्पे हैं एकदम परफेक्ट तरीके से तैयार हो जाएंगे और एकदम क्रिस्पी और एकदम करारे बनेंगे। बस आपको ध्यान देना है स्टार्टिंग में आपका तेल एकदम गर्म होना चाहिए। और दोस्तों आप घर पे बनाएंगे इसलिए आप दोस्तों एक एक गोलगप्पों को फुलाएं। ये देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से फूल रहे हैं। और दोस्तों आपके जितने गोलगप्पे लाल होते जाएं उस गोलगप्पों को आप फटाफट निकाल कर प्लेट में रख सकते हैं। देख सकते हैं हमारे गोलगप्पे कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं दोस्तों और कितने ज़्यादा गोल हैं। दोस्तों गोलगप्पे हमेशा गोल ही होने चाहिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हम अपनी सेकंड बैच को फ्राई करना स्टार्ट कर दिया है और कितने अच्छे तरीके से फूल रहे हैं। एक बार दोस्तों तेल गर्म होने के बाद आप अपने फ्लेम को कम कर सकते हैं। ये हमारी दोस्तों दूसरी बैच है। आप देख सकते हैं हमारे गोलगप्पे कितने अच्छे तरीके से और कितने परफेक्ट तरीके से फूल रहे हैं। और दोस्तों हम आपको बता दें ये आटे के गोलगप्पे हैं इसलिए सूजी से थोड़े कम ही फूलेंगे, क्योंकि सूजी के गोलगप्पे ज़्यादा फूलते हैं और दोस्तों ये थोड़े से कम फूलेंगे उनसे, क्योंकि ये आटे के गोलगप्पे हैं इसमें टेस्ट ज़्यादा होता है और क्रिस्पी ज़्यादा बनते हैं ये गोलगप्पे। और दोस्तों अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो आप इन गोलगप्पों को 1 से 1.5 महीना या 2 महीने तक कैरी कर कर स्टोर कर कर रख सकते हैं। ये हमेशा क्रिस्पी बने रहेंगे, बस इसमें हवा ना लगने पाए। दोस्तों हमारे एक भी गोलगप्पे नहीं ख़राब होने वाले हैं, क्योंकि अगर एक आध गोलगप्पा ख़राब हो भी सकता है, क्योंकि जो फोल्ड हो जाएंगे तेल में वही गोलगप्पे ख़राब होंगे, बाकी गोलगप्पे हमारे एक भी ख़राब नहीं होंगे। दोस्तों जैसा हमने आपको बनाया है आपको भी इसी तरीके से बनाना है। दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना, पूरी वीडियो को देखना, तभी आपके गोलगप्पे एकदम परफेक्ट तरीके से बनेंगे।
आप देख सकते हैं हमारे गोलगप्पे सारे कितने अच्छे तरीके से फूल चुके हैं और कितने ज़्यादा करारे लग रहे हैं, देख सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे जो आटे के सारे गोलगप्पे थे वो बनकर तैयार हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। और कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं, आप ये देख सकते हैं। दोस्तों ये गोलगप्पे काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होने वाले हैं। और दोस्तों कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं हम आपको दिखा देते हैं। सब दोस्तों आपने बहुत सी रेसिपी देखी होगी, सब में दोस्तों सारे रेसिपीज़ में आपको 1 से 2 गोलगप्पे फोड़ कर दिखाए जाते हैं दोस्तों। और हम आपको दिखा देते हैं, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं दोस्तों। और देख लीजिए, ये देखिए, और देख लीजिए। तो दोस्तों देख सकते हैं कितने ज़्यादा क्रिस्पी गोलगप्पे हैं दोस्तों। आपको भी दोस्तों इसी तरीके से बनाना है। तो दोस्तों आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी?